गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, क्या आपके जोड़ों में दर्द होता है? आपके जोड़ों का दर्द आपके चलने पर, फिरने पर, टहलने पर या फिर सीढ़ी चढ़ने पर, सीढ़ी से उतरने पर बढ़ जा रहा है। साथ ही साथ आपके जॉइंट्स के पेन के साथ साथ कटकने की या फिर चिटकने की आवाज़ आ रही है। सामान्य भाषा में बात करें तो कट-कट की आवाज़ें आ रही हैं। ऐसी कुछ समस्या हो रही है। आपका दर्द आप खड़े से जब बैठ रहे हैं तो बढ़ जा रहा है, साथ ही साथ साउंड आ रहा है। आपका दर्द जब बैठने की हालत से जब आप उठ रहे हैं, खड़े हो रहे हैं तो बढ़ जा रहा है या फिर ज़्यादा प्रेज़ेंट कर रहा है। आपका बैठने से उठना या उठने से बैठना डिफ़िकल्ट हो रहा है। आपको सपोर्ट लेके खड़ा होना पड़ रहा है, किसी चीज़ को पकड़ के खड़ा होना पड़ रहा है और साथ ही साथ आवाज़ आ रही है, कट-कट की आवाज़ें आ रही हैं, जॉइंट्स चिटक रहे हैं। ऐसी कुछ समस्या से आप परेशान हैं या फिर सफ़र कर रहे हैं, तो ऐसी दिक्कत को अच्छी करने की या ठीक करने की बहुत ही अच्छी दवाई होती है। ऐसी कंडीशन के लिए 2 दवाइयाँ मैं आपको बता रहा हूँ। दोनों दवाइयाँ बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। सबसे पहली मेडिसिन का नाम आता है एसिड बेंजोइकम। एसिड बेंजोइकम दोस्तों, इस मेडिसिन की 200 पोटेंसी लेनी है। इस 200 पोटेंसी की 4 बूँदें सुबह और 4 बूँदें शाम में लीजिए, अच्छा रिज़ल्ट पाएँगे। दूसरी मेडिसिन होती है आर्टिका यूरस। आर्टिका यूरस मेडिसिन की मदर टिंचर लेना है। इस मेडिसिन की 15 बूँदें सुबह, 15 बूँदें दोपहर में, 15 बूँदें रात में लेनी है, अच्छा रिज़ल्ट पाएँगे। इस मेडिसिन का मदर टिंचर लेना है और इसको आधा कप गुनगुने पानी में 15-15 बूँदें 3 बार लीजिए। आप देखेंगे कि जल्दी ही आपकी समस्या चली जाएगी, कम हो जाएगी और आप ठीक हो जाएँगे दोस्तों। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।